जॉन की इलेक्ट्रिक केटल जो कि 1 साल वारंटी के साथ आती है, ISI आती है, प्लस 1300 वेट की आती है और 1.5 लीटर कैपेसिटी में आती है। इस प्रकार से ये प्रोडक्ट आएगा। इसमें जो ये बटन आएगा ये ऑन ऑफ का, ये यहाँ पे बटन आता है और ऑटो कट आता है। प्लस इसमें ये अंदर से पूरा स्टील और अच्छी क्वालिटी का आएगा। प्लस इसमें यहाँ चालू होने के बाद यहाँ लाइट जलेगा। ये नीचे से इसका बेस आता है, 1 साल इसका वारंटी आता है कंपनी का। इसमें चाय कॉफ़ी मैगी वगैरह सब बना सकते हैं और बेस्ट प्रोडक्ट है। पानी गर्म कर सकते हैं, अभी ठंडी आ रही है तो। पिजन की केटल।